الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتمة لأوصيائه والشافع إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف الأبي القاسم محمد صلوات اللهم صل على اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواحنا الفداء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد والفرقانه الحميد وهو قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين. یہ پروردگار عالم کا وعدہ ہے کہ حق آ کر رہے گا اور باطل ہے جس نے ہر صورت مٹ کر نیست و نابود ہو کر رہ جانا ہے. ہم جانتے ہیں کہ 1400 سال پہلے کچھ افراد تنہائی کے عالم میں، بے بسی کے عالم میں، دشمن کے مضبوط شکنجے کو، اس کی طاقت کو جاننے کے باوجود اپنے ساتھ اپنی کل دولت، خواتین اور بچوں کو لے کر اپنے گھر سے، اپنے وطن سے کوچ کرتے ہیں. ذات سید الشہداء کی ہے، جس کی عظمت کے بارے میں شبہ کسی کو بھی نہیں ہے. سب کو یقین ہے کہ سید الشہداء کی ذات حتمی طور پر نجات یافتہ، نجات دہندہ اور دوسروں کو ان کے ماں تک پہنچانے والی ہے. یہی وجہ ہے، جس طرح میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا، کہ بہت سے لوگ کہتے رہے کہ حسین آپ نہ جائیے، لیکن جو ذات سید الشہداء پر ایمان واثق رکھنے والے، بالخصوص جناب زینب کبریٰ، نے ایک شعار بلند کیا تھا، اپنا ایک سلوگن دیا تھا، فرمایا تھا نحیی معہ ونموت معہ. ہمارا جینا ہے تو حسین کے ساتھ، ہمارا مرنا ہے تو حسین کے ساتھ. ہمارے وجود کا ہر ہر حصہ، ہماری زندگی، ہماری نعمت، ہمارے لیے آزمائش، ہمارے لیے صبر، ہمارے لیے تسکین، ہمارے لیے نور، ہمارے لیے روشنی، سب کچھ ذات سید الشہداء ہے. اور ذات سید الشہداء کس جانب سب کو لے کر جا رہی تھی، دیکھیے ہم سب بخوبی اس سے آگاہ ہیں. بس صرف یاد دہانی لیے کہ میرے مولا کے سامنے جب یزیدیوں نے اپنا شکنجہ کبھی ولید کے ذریعے، کبھی مروان کے ذریعے تنگ کرنا چاہا، تو میرے مولا نے کیا فرمایا؟ فرمایا لا ارى الموت الا السعادة، میں موت کو اپنے لیے سعادت کے سوا کچھ نہیں سمجھتا، موت میرے لیے سب سے خوبصورت نعمت ہے. والحیات مع الظالمین الا برما، اور ظالموں کے درمیان جینا میرے لیے ذلت و رسوائی ہے. لہذا یہ قافلہ جانتا تھا کہ یہ کس جانب جا رہا ہے. بیویاں جانتی تھی کہ ہمارے مرد جینے، طاقت حاصل کرنے، سیاست کرنے، حکمرانی کرنے نہیں جا رہے، بلکہ ہمارا سید، ہمارا سردار، ہمارا سپہ سالار سیدہ شبابی اہل الجنہ کیا فرماتا ہے؟ فرماتے یا سیوف خذونی، اے تلوارو آؤ مجھے کاٹ ڈالو، میں مرنے کے لیے آمادہ ہوں. شہادت ہمارے لیے سعادت ہے، یہ ہماری وراثت ہے، اس سے ہم کبھی بھی اپنے آپ کو گریزہ نہیں پاتے. پھر میرے مولا نے کیا جذبہ ہے جو اس زمانے کے لوگوں کو اس تحریک میں شامل کرنے کے لیے دیا، فرمایا فکون احرارن فی دنیاکم، اپنی اس دنیا میں آزادی اور حریت کے ساتھ جیو، تم کسی کے بندے نہ بنو، بندہ صرف خدا کا بنا جاتا ہے. کوئی بھی فرد کسی بھی دنیاوی مٹیریلسٹک چیز کے آگے جھک سکتا، اگر جھکنا ہے، اگر عاجزی ہے، تو اس قادر و قدیر رب کے آگے جو ایک سجدہ 1000 سجدوں سے نجات دے دے. یہی وجہ ہے کہ علامہ اقبال کا بڑا خوبصورت شعر ہے، وہ فرماتے ہیں کہ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. اس کی ایک نگاہ، اس کا ایک ویژن، اس کا ایک خیال، میرے مولا کا ایک نظریہ تھا
जिसमें हर वो शख्स जो हुर्रियत चाहता था, हर वो शख्स जो अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी नहीं चाहता था, दावा मुद्दई तो हम सब कहते ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं, लेकिन जिन्होंने अपनी जिंदगी का महवर और मरकज यही बना रखा था। और इसीलिए हम देखते हैं कि ये काफिला जब मदीने से चला है और फिर जब ये करबला पहुंचा है, तब तक इसने इस काफिले के हर हर मोड़ पर ये हकीकत वाजे होती चली गई है कि ये एक अजीम मकसद को लेकर चले हैं। और सबसे खूबसूरत बात जो है हम देखते हैं, थोड़ा सा हमें तारीख के चंद गोशों को देखना होगा कि जब भी रसूल अल्लाह महाज पर जाते तो आप अपना स्लोगन या अपना शिआर ऐसा रखते जिससे मकसद गजवा या मकसद जिहाद वाजे हो जाता। मिसाल के तौर पर रसूल अल्लाह ने सबसे पहला अपना कौन सा शिआर बुलंद किया था, कूहे सफा पर आप गए थे, आपने फरमाया था कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, कहो कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं तुम कामयाब हो जाओगे। ये सबसे पहली दावत ला इलाहा इल्लल्लाह तुम्हें क्या देता है, ये समझाया था कि ला इलाहा इल्लल्लाह तुम्हें कामयाब कर देगा। हैया अलल फलाह आज भी नमाजों में अजानों का हिस्सा है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर तुम्हारे लिए फलाह और कामयाबी है। नबी खुदा ने सबसे पहली दावत जो तौहीद के साए में दी थी वो कामयाबी फलाह सरफराजी की दी थी। और फिर उसके बाद जब आप जंगे बद्र में तशरीफ लेकर गए तो जो मद मुकाबल आपके आए थे कुफार और मुशरकिन जो बुतपरस्त थे, वो अपने सबसे बड़े बुत को लेकर आए थे जिसका नाम था उलुल हुबल, हाँ, और वो उसको लाकर उसका नारा लगाते थे उलुल हुबल करते थे। तो रसूल अल्लाह ने उसके बदले में अपना शिआर दिया, अपना स्लोगन दिया, जिससे पता चला कि नबी क्या मकसद लेकर इस गजवे में उतरे हैं। आपने फरमाया अल्लाहु अअला व अजल, अल्लाह सबसे बालातर और सबसे ज्यादा जलालत वाला है, जलील तर है, साहिब हैबत है। और वहीं से पता चल गया कि ये जो लश्कर बद्र में कितने थोड़े से लोग थे, 313, ये 313 जो हजार लोगों के मद्दे मुकाबले आए हैं, इनके पास कुछ भी नहीं है सिवाय रब आला और रब जलील के। ये एक अजीम हस्ती, अजीम कुदरत और साहिब जलालत कुदरत के मानने वाले हैं और ये उसी के ऊपर ईमान रखते हुए 313 नहत्ते हैं, बगैर सवार के, बगैर असलहे के हैं, बहुत थोड़ा सा मुख्तसर सा असलहा है, लेकिन इनका हौसला जवान है और ये हमारे मद्दे मुकाबल आकर खड़े हो गए। इस स्लोगन से क्या पता चला, अल्लाहु अअला व अजल, इससे पता चला कि ये तौहीद का प्रचार करने आए हैं, ये अल्लाह की वहदानियत की गवाही देने आए हैं, ये माबूद ऐसे माबूद जो यकता है, जो ला शरीक है, उसकी जानिब या उसकी तरफ से नुमाइंदे बनकर उसकी कुदरत का इजहार करने आए। और आप सब जानते हैं जंगे बद्र का क्या अंजाम रहा था, ने किस तरह से इस्लाम को सरफराज किया। और उसके बाद मुख्तलिफ गजवात आते रहे, गजवा खंदक, बाकी जितने भी गजवा उहद, इनके अंदर जो रसूल अल्लाह ने बिलखसूस गजवा खंदक और गजवा उहद के अंदर जो आपने अपना शियार या अपना नारा बुलंद किया था, वो अल्लाह मौलाना वला मौला, अल्लाह हमारा सरपरस्त, हमारा मौला, हमारा वाली है, हमारा खबर लेने वाला है, हमारे ऊपर उसका साया है, वला मौला लकुम, तुम्हारा कोई भी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो बुतपरस्त थे, जानते थे कि जिनके ऊपर ये ईमान रखते हैं, जिसकी ये परस्तिश करते हैं, वो खुद मोहताज है, वो खुद मोहताज है, वो इनको क्या अता करेगा। लिहाजा आपका ये स्लोगन खुद इस बात इस तरफ निशानदेही कर रहा था कि आपकी जो जात, आपका जो जिहाद का मकसद है वो अल्लाह की बुजुर्गवारी, उसकी सरपरस्ती और उसकी कुदरत और उसकी जानिब से आने वाली ताकतों की नुमाइंदगी है कि जो अल्लाह के ऊपर ईमान के साए में आ गया, अल्लाह उसे कभी भी बेयार और मददगार नहीं छोड़ता, अल्लाह उसे कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता।
हमारे पास अल्लाह है, अल्लाहु मौलाना वला मौला लकुम, हमारे पास अल्लाह है और तुम्हारे पास कोई मौला, कोई देखने वाला, कोई सरपरस्त नहीं है। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि रसूल अल्लाह के बाद जो जंगे लड़ी गई उनमें, जो इस्लाम की जंगे थी उनमें क्या शियार रहा, बिलखुसूस करबला में। इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो वस्सलाम, اللهم صل على محمد وآل محمد, आप फरमाते हैं कि सरजमीने करबला में हमारे आका शिआर हुसैन शिआरना, फरमाते हैं हमारे आका हमारे मौला इमाम हुसैन का जो शिआर, जो आपका नारा था, वो आज भी हमारा नारा है, वो हम सबका हमेशा से नारा रहेगा। पूछा, ए इमाम जाफर सादिक, इमाम हुसैन का नारा क्या था? तो आपने फरमाया, इमाम हुसैन ने दो नारे, दो शिआर, दो मकासिद सरजमीन करबला में बयान किए थे। पहला था आपका, हैहात मिन्नत बिल्ला, हर रुसवाई हर कमी हर पस्ती हमसे दूर है। और दूसरा आपका नारा क्या था? फरमाया, आपको सुनकर हैरत होगी, आपका सैयदुल शहदा का सरजमीन करबला जो शिआर था, जो आपका स्लोगन था, जो आपका मकसद था, वो था या मोहम्मद, सुभान अल्लाह कि हम रहमतुल आलमीन के नुमाइंदे हैं, हम रहमतुल आलमीन सुन्नते। बारहा आप लोगों ने मुख्तलिफ उलमा से भी सुना और मैंने जो तारुफी मजलिस है जिसमें आप इस्तकबाले मुहर्रम करते हैं उसमें भी मकसद सैयद शहदा को बयान करते हुए बताया था कि मेरे मौला ने खुद फरमाया कि मैं इस्लाह उम्मत के लिए जा रहा हूँ। आपने खुद फरमाया कि मैं अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर के लिए जा रहा हूँ, मैं रसूल अल्लाह की तालीमात इस्लाम की टीचिंग्स को जिंदा करने के लिए जा रहा हूँ, मैं कुरान को जिंदा करने के लिए जा रहा हूँ, तौहीद और रिसालत को जिंदा करने के लिए जा रहा हूँ। यानी क्या जो मेरे जद की 23 साल जहमात हैं कहीं वो जाया ना हो जाए, इसलिए मैं इस जगह से खुरूज कर रहा हूँ और एक दश्त में पनाह ले रहा हूँ। बस जिन हस्तियों को अपने हमराह लिया, बिलखुसूस ज़ाते जनाबे ज़ैनबे कुबरा, वो हस्ती कि जिन्होंने इन तमाम तर शआर में, ये जितने भी स्लोगन्स हैं इसमें अपने से को किस तरह से रखा है। देखिए आज के दौर में ज्यादा ये बात इसलिए लतीफ लगती है कि हम जब देखते हैं बातिल तो हमेशा हर दफा हर जगह मुख्तलिफ सूरतों में आता है। आज हम यजीद की तारीफ करने के लिए किसी दरबार में नहीं जाते, आज यजीद हर घर में आ गया है, आज यजीद को किसी को कैद करके जंजीरों में जकड़ कर नहीं लाना पड़ता, बल्कि यजीद ने अपने, आप कहें कि सॉफ्ट वर्ल्ड अब आ गई है तो उसने अपनी यूं के नामरई इनविजिबल बहुत सारी जंजीरें इंसान के ऊपर बांधी हुई रखी हुई हैं। लिहाजा हम क्या देखते हैं कि आज भी हमें जरूरत है कि हम देखें कि वो ज़ैनबे कुबरा जो सैयद शहदा की सबसे बड़ी हामी, सबसे बड़ी सिपाही, सबसे बड़ी जानिसार, सबसे बड़ी नुमाइंदा बनकर जिसके अंदर मा बादे शहादते सैयद शहदा, रूह है सैयद शहदा आई, उन्होंने अपने मवाक़े को, या यूं कहें कि उन मसाइब को जो आपको जकड़ने के लिए आए थे, उसके सामने आपने किस तरह से अपना अपना तआरुफ या अपनी हिकमत अमली को रखा है। आप सब जानते हैं कि जब बीबी का सामना यजीद मलऊन से हुआ तो उसने आपसे पूछा और कहा, सबसे ज्यादा तुझे तकलीफ किस बात से हुई? चाहता क्या था? तंज कर रहा था, सरकास्टिकली ये कह रहा था कि मुझे बताओ कि हम कहाँ पर कामयाब हुए तुम्हें तकलीफ देने में। इसकी कामयाबी यही थी। हम सब जानते हैं कि रजील जो है, जलील जो है, वो दूसरे को, जो पस्त होता है वो दूसरे को पस्ती ही देने की कोशिश करता है, और जो करीम और अजीज होता है, इज्जत वाला होता है, वो कभी किसी को रुस्वा और जलील नहीं करता, वो इज्जत ही देने की कोशिश करता है। लिहाजा इसलिए इसने पूछा जनाबे ज़ैनबे कुबरा से कि मुझे बता सबसे ज्यादा तुम्हें कहाँ पर तकलीफ हुई। तो जानते हैं बीवी ने क्या जवाब दिया बातिल के सामने? आपने फरमाया, मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ इस बात की है कि मैं जो फातिमतुज़्ज़ारा इन्नमा युरीदुल्लाह की मिसदाक बीवी,
उनकी बेटी हूं, ताहिरा की बेटी ताहिरा हूं, पाक हस्ती की बेटी पाक हूं, तुझ जैसे लईम इब्ने लईम के सामने खड़ी। मुझे तेरे मुंह ने पढ़ रहा है, मुझे तुम्हें मुखातिब करना पड़ा है। सबसे मुश्किल ये है, शहादत तो हमारे लिए, मैंने सारे स्लोगन अभी आपके सामने रखे, शहादत तो हमारी मेराज है, शहादत तो हमारी आदत है, शहादत तो हमारे लिए सआदत है। हम तो दावत देते हैं तलवारों को, आए और हमें काट डाले। तुम जैसे जालिमीन के साथ जीना हमारे लिए जिल्लत है, और हमने उस जिल्लत को अपने से हयात दूर किया है। हयात यानी दूर हो जाए, हमारे नजदीक भी ना आए, हमारा इस जिल्लत और रुसवाई से कोई ताल्लुक नहीं है। बस बीबी ने फरमाया कि मेरे लिए सबसे ज्यादा दुश्वार ये है कि तुझ जैसे लईम इब्ने लईम के लईम से मुझे मुखातिब होना पड़े। सुभान अल्लाह, यह शुजात ज़ैनबी, यह किरदार फातिमी, यह है विरासत सैयदुश्शहदा, यह है करबलाई किरदार, कि जो हमें बताता है कि बातिल के सामने अगर कोई फर्द खड़ा हो जाए, अगर कोई शख्स खड़ा हो जाए। जनाब ज़ैनब के पास लश्कर था, जनाब ज़ैनब के पास ताकत थी, जनाब ज़ैनब के पास हिमायत थी, जनाब ज़ैनब के पास हमदर्द भी थे, कुछ नहीं था। सिर्फ ये यकीन था कि मैं जन्नत के सरदार की नुमाइंदा हूं और वो हक को बयान करने वाले हैं। लिहाजा आपने बातिल की आंखों में आंखें डाल कर उसको उसका चेहरा दिखाया है। और मैं यहां पर ये बात कहूं तो गलत ना होगा, ज़ैनब कुबरा यकीनन एक वजूद था, लेकिन आप अपनी हस्ती के अंदर लश्कर-ए-इलाही हैं। अल्लाह का एक लश्कर करार पाई थी, और यही वजह है कि जब आपके सामने यजीद मलऊन ने अपनी फतह की मस्ती को या अपनी फतह के जश्न को मनाना चाहा, तो बीबी ने उसको मुखातिब करके फरमाया कि ए यजीद, तेरा ये गुमान है कि जमीन और आसमान के रास्ते हम पर बंद करके तुम हमें असीरों की तरह इस तरह लाओगे, और इस हमें जलील और रुस्वा करने के बाद तुम अल्लाह के नजदीक हमारा मकाम कम कर सकोगे, तुम हमारी इज्जत और शरफ में कमी ला सकोगे, तुम्हारी नाक जो अब चढ़ गई है, तुम तकबर में जो आ गए हो, और तुम जो ये खुशी से फूले जा रहे हो, तुम्हारे आसपास जो अफराद हैं, जान लो तुम्हारी ये फतह कुछ दिन की है, तुम्हारे आसपास जो लोग हैं ये गिनती के हैं, और ये जो तेरी मस्ती है ये झाग की मानिंद है, बहुत जल्द बैठ जाएगी। फिर फरमाया, ठहर जा ए यजीद, ठहर जा, खुदावंद करीम कुरान में फरमाता है, वला तहसबन्नल्लदीना कफरू इन्नमा नुमली लहुम खैरुन लिअन्फुसिहिम इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादु इस्मा वलहुम अज़ाबुन मुहीन। फरमाती है खुदा कुरान में कहता है कि जो लोग कुफ्र करने वाले हैं वो ये गुमान ना करें, वो ये ना सोचें कि अगर अल्लाह ने उन्हें ढील दे रखी है, उन्हें छूट दे रखी है, उन्हें आजादी दे रखी है कि वो जितना जुल्म करना चाहे करते रहें, तो ये उनके लिए अच्छा है। अगर वो अपनी कुदरत का मजा ले सक रहे हैं और उसमें उनको कोई रुकावट नहीं आ रही, यानी अल्लाह ने उन्हें ढील दे रखी है, जो करना है कर लो, उन्हें मोहलत दे रखी है, तो तुम ये तसव्वुर ना करो ऐ कुफ्र करने वालों, ये तुम्हारे हक में अच्छा है। फरमाया, इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादु इस्मा, ये ढील उन्हें इसलिए दी जा रही है ताकि उनका गुनाह और ज्यादा बढ़ जाए, वलहुम अज़ाबुन मुहीन, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है, वो सख्त शिकंजे में आने वाले हैं। खुदावंदे करीम इसीलिए कुरान में कहता है, वइदा मकरू मकर अल्लाह, अगर तुम अल्लाह के खिलाफ हीला करोगे तो वो घड़ा तुमने अल्लाह वालों के लिए नहीं अपने लिए खोदा है, उससे नुकसान कभी भी फलाह पाने वालों को नहीं होगा। जो ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलल्लाह पर आते हैं वो कभी भी तुम्हारे मकर हीले का शिकार नहीं होंगे, बल्कि जो तुम साजिशें करोगे वो तुम्हारे ही सामने आएगी, जिसकी मिसाल हमारे सामने मौजूद है कि जब जनाबे ज़ैनब कुबरा जनाबे सैयदुस्साजिदीन को उस
दरबार में पेश किया गया, जिस दरबार में वो अपनी फतह की मस्ती में मस्त था और लोगों के सामने जश्न मनाना चाहता था, और बीबियों को असीरों को क्यों लाया था, ताकि वो ये बताए कि मेरी ताकत क्या है। और क्या हुआ, सैयद साजदीन के चंद मिनट के खुतबे ने काया पलट दी। इदा मकरु मकर अल्लाह, अगर तुम मकर करोगे, अगर तुम हीला करोगे, अगर तुम साजिश करोगे, अगर तुम घड़े खोदोगे, तो वो तुम्हारे अपने लिए घड़ा साबित होगा। वो साजिश तुम्हारी अपने गले का तौक बन जाएगा, वो साजिश तुम्हारे लिए खुद वबाल साबित होगा और तुम ला हासिल बैठे रहोगे। यही वजह है कि आज हम क्या देखते हैं, शाम की सरजमीन पर हुकूमत करने वाला वो यजीद, जिसकी तीन बर्रे आजमों पर हुकूमत थी, तीन बर्रे आजमों पर हुकूमत थी, वो एक लश्कर क्या गिनती की चंद निहत्ती खवातीन का सामना नहीं कर सका। अंजाम सबके सामने है, क्या हुआ। आज भी दुनिया देख रही है कि वो असीर क्या थे, वो रसन बस्ता क्या थे। आज उनकी तहरीक ने आलम इंसानियत को जिंदा कर रखा है। और मेरी जान कुर्बान जनाब ज़ैनब कुबरा के इस बयान पर कि जब आप सरे हुसैन को अपने सामने देखती हैं तो आप फरमाती हैं कि ये सर दर हकीकत इस्लाम की नुमाइंदगी को कर रहा है, इस्लाम की सरफराजी को कर रहा है। ये सर यहाँ एक मजलूम का हारा हुआ सर नहीं है, बल्कि ये एक शहीद की आयत, उसकी अलामत, उसकी निशानी, जो उसकी मजलूमियत पर गवाह है कि उसके उसको ना सिर्फ मजलूमाना शहीद किया गया, बल्कि उसके आसार को भी खत्म करने की कोशिश की गई। और हम सब जानते हैं रसूल अल्लाह ने जब सबसे पहली जंग की थी, तो आपने उस जंग के बाद क्या, पहले गजवे के बाद क्या हुक्म दिया था नबी खुदा ने, इस्लाम का क्या काफिरों और मुशरिकों से हटकर क्या हुक्म या आदाब जंग आए थे। पहली चीज जो नबी ने फरमाई थी, फरमाया था कि कभी किसी के बदन को मसला ना करो, यानी उसके टुकड़े ना करो। जो मर गया है, जो काफिर इस दुनिया से चला गया है, उसने अपने हिस्से के जख्म खाए और उन जख्मों से वो मर गया, ये मौत उसके लिए काफी है, इसके बाद मजीद उसको तकलीफ ना पहुंचाओ। शाम मुसलमानों का शहर था ना, शाम में कोई नया बंदा, कोई नया दीन, कोई नया कल्चर, कोई नई तहजीब तो नहीं थी। शाम में जिस मसनद पर ये शख्स बैठा था, वो खिलाफत मुहम्मदी ही का दावेदार था ना अपनी जबान में। तो जब वो खिलाफत मुहम्मदी का दावेदार था, तो यकीनी सी बात है फिर उसे मोहम्मद ही की सीरत को जिंदा रखना था, और मोहम्मद खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सीरत क्या थी कि अगर कोई शहीद हो गया, अगर कोई इस दुनिया से रुखसत हो गया, या काफिर जो मद्दे मुकाबिल आया है वो जख्म खाकर मर गया है, तो उसके लिए उतने जख्म काफी हैं, उसके बदन को टुकड़े टुकड़े ना करो, उसके बदन को मजीद तकलीफ ना पहुंचाओ। लेकिन हमने क्या देखा कि बीबी उस मजलूमियत सैयद शहदा को भी बयान फरमाती हैं कि ये मेरे भाई की मजलूमियत पर गवाह है, इस सर की यहाँ मौजूदगी के जो तहजीब, जो आदाब हर्ब खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दिए थे, उसकी कोई पासदारी नहीं की जाती। लिहाजा जो नुमाइंदगी बीबी ने की है वो उस सर की है जो सजदे की हालत में, रिवायत है हमीद बिन मुस्लिम, मैं एक बात थोड़ी सी ब्रैकेट में बताती चलूं, हमीद बिन मुस्लिम का तस्करा आप लोगों ने अक्सर उलमा के मुंह से सुना होगा कि पहले जमाने में कुछ लोग ऐसे जंग में और लश्कर में बतौर खास रखे जाते थे, जिनका काम ये होता था कि वो उस जंग के तमाम अहवाल को नकल करें। ये तारीख दान रावियान हुआ करते थे, जिनमें से एक हमीद बिन मुस्लिम है, और हमीद बिन मुस्लिम लश्कर यजीद का हिस्सा था, हुसैनी नहीं था, इमाम हुसैन के साथियों में से नहीं था। हमीद बिन मुस्लिम कहता है कि मैंने देखा कि जब सरे सैयद शहदा सजदे में था तो आपके लब हरकत कर रहे थे। मैं नजदीक गया, मैंने सोचा कि मैं जाऊं
और देखो कि इमाम क्या वसीयत फरमा रहे, वक्त आखिर अगर कुछ कह रहे हैं तो यकीनन वो कोई बहुत अहम बात होगी जो यकीनन तारीख में नकल हो जानी चाहिए, या फिर सैयद शहदा की वसीयत होगी। हमीद बिन मुस्लिम कहता है, मैं इमाम हुसैन के नजदीक गया, मैंने उनके लबों से अपने कानों को लगाया कि मैं सुन सकूं आप क्या कह रहे हैं। जानते हैं हमीद बिन मुस्लिम दुश्मन होते हुए क्या नकल करता है, कहता है कि मैंने देखा कि सैयद शहदा सजदाए आखिर खुदा की हमदो सना कर रहे हैं, फरमा रहे हैं, तरक तो खलक तुर्रन फी हवा का व अहतम तुल अयाला लिकी अरा का वलो कतअतनी फिल हुब्बि रबा लमा हन्न अल फुआदु इला सिवा का। अल्लाह से मनाजात करते हुए फरमा रहे हैं कि तरक तो खलक तुर्रन फी हवा का, ए परवरदिगार मैंने तमाम मखलूकात को छोड़ दिया तेरी मोहब्बत में। वो एतम तुल अयाला लिकी अरा का, और मैंने अपने अहलो अयाल को यतीम कर दिया लिखे अरा का ताकि तुझसे मुलाकात कर सकूं। मैंने अपने बच्चों को यतीम किया, मैं इनको खुद यतीमी की आगोश में सरजमीन करबला लेकर आया, किस लिए? ताकि तुझसे बेहतरीन सूरत में मुलाकात हो सके। वलाउ का तातनी फिर हब्बे अरबा, बेशक तेरी मोहब्बत में मुझे टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए। लमा हन्नल फुआदो इला सिवा का, कल्बे हुसैन तेरी मोहब्बत के सिवा किसी और चीज का सवाल ही नहीं करता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सरे सैयदु शहदा वक्त आखिर खुदा के नजदीक मनाजात करते हुए अपनी जबान पर खुदा से खुदा को मांगते हुए इस दुनिया से रुखसत हुआ। और उस सर की नुमाइंदगी ज़ैनबे कुबरा ने क्या खूब अंदाज में की है, किस बेहतरीन तरीके से की है। इसीलिए फरमाया, मैंने कल भी ये बात नकल की थी कि बीबी ने फरमाया, ला तमहू जिक्रना वला तुमेत वहयना, तू हमारे जिक्र को नहीं मिटा सकेगा और हमारी वही को कभी भी महव नहीं कर सकेगा, इस दुनिया से खारिज नहीं कर सकेगा। लिहाजा वो जात जनाबे ज़ैनबे कुबरा की इस लिहाज से सबसे बड़ी शरीकतुल हुसैन सानिये जहरा आलिमा गैर मुअल्लिमा करार पाई, कि ऐसा इबादत गुजार मौला जो अपने आखिरी सजदे में भी खुदा की मनाजात से दूर ना रहे, वो ज़ैनबे कुबरा से सवाल करे और कहे, ए बहन मुझे अपनी नमाज शब की दुआओं में फरामोश ना करना। अल्लाह अल्लाह, हम न जाने कैसे ज़ैनबी बन सकते हैं। मेरी जान कुर्बान, उस 40 दिनों की भूखी और प्यासी जनाबे ज़ैनबे कुबरा पर, उस असीर हस्ती पर कि जिसने सरजमीने करबला से लेकर कूफा तक और कूफा से लेकर राहे शाम तक कभी भी पेट भर कर खाना ना खाया, कभी भी शिकम सैरी ना की। वो यतीम बच्चे जो आपके हमराह थे उनके शिकम को सैर करती रही। लिहाजा जो जनाबे ज़ैनबे कुबरा का ये मुकम्मल किरदार बातिल के सामने डट जाना और इसार दिखाना और विरासत दिखाना है, आज ये कहाँ है? आज की दुनिया में हम इसे किस तरह से देखते हैं? आज अगर हम किसी भी तरीक से बातिल को देखें और खामोश रहें, हम ज़ैनबी नहीं हैं। क्यों? ज़ैनब बातिल के सामने खामोश नहीं हुई, और आपने अपने हिस्से में किस चीज को रखा? पाकी और तहारत को, इन्नमा युरीदुल्लाह को अपने सर का ताज बनाया है। आज की दुनिया में ज़ैनबे कुबरा के किरदार को हम किस तरह से अपने लिए जेवर बना सकते हैं? पहली और आखिरी चीज, अगर आप वारिसे खूने सैयदुश शहदा हैं तो ये खून की विरासत आपको कभी भी गुनाहों की जानिब आने नहीं देती। ये आपके वजूद को हुब्बे मोहम्मद और आले मोहम्मद से पाक और ताहिर कर देती है। मिसाल के तौर पर ये हुब किस तरह से निजात देती है? अगर दिल में मोहब्बत हो ज़ैनबे कुबरा की, मोहब्बत हो फातिमा तुज़ ज़हरा की, अगर हुब है आले मोहम्मद की, आले अतहार की, तो अगर यजीद के घर में उसकी जौजा बन के हिंदा ही क्यों ना रह रही हो, वो भी अपने घर को मातम कदाए हुसैन बनाती है, वो भी कनीजी फातिमा तो जहरा के लिए तैयार और आमादा हो जाती है,
कहने को, वो यजीद की जौजा है, लेकिन तारीख गवाह है कि वो आकर दरबार में अपना गरेबान चाक करती है, अपने बाल परेशान करती है, कनीज़े ज़ैनबे कुबरा होने का सबूत फराहम करती है और पुकार कर कहती है, यजीद तुझे कैसे हया आई, तेरी गैरत को ये कैसे गवारा था कि तू आले रसूल को बरहना सर रखे और उनकी कनीज जो तेरी जौजा है उसको तूने पर्दे में डाल के रखा है। ये ज़ैनबी किरदार है जो आज हम हक और बातिल के दरमियान जो फसील हमें हमारे लिए हक और बातिल को मखलूत कर दिया गया है, हमारे लिए इस फर्क को जांचना या फिर अगर जांच भी जाए बहुत सारी जगहों पर समझ जाते हैं लेकिन उसका इजहार करना मुश्किल और दुश्वार बना दिया गया। याद रखिए हुसैनी जो होता है वो हमेशा हक की कीमत अदा करता है, हक की कीमत अदा करता है। मिसाल के तौर पर कुछ ऐसी भी बीबियां हैं जो करबला नहीं पहुंची लेकिन करबलाई थी, जैसे जनाबे उम्मुल बनीन, करबला थी नहीं गई थी, आप मदीने में थी, आपने करबला में हक की कीमत अदा की। किस तरह से अदा की, आपके चार बेटे ऐसे थे कि पूरा शहर मदीना तमन्ना करता था कि बेटे हों तो ऐसे हों, और आपने उन चारों बेटों को फिदाए हुसैन किया, यहां तक कि जब कासिद पैगाम लेकर आया आपके पास कि आपके पहले बेटे का की शहादत हो गई, तो आपने जवाब में क्या कहा, जे बताओ मेरा आका कैसा है, कहा दूसरा बेटा भी शहीद हो गया, फरमाया कि मुझे ये बताओ मेरे वक्त के इमाम की क्या है आफियत की खबर है, कहा तीसरा बेटा भी शहीद हो गया, फरमाया कि मैं तुमसे सवाल करती हूँ मुझे जहरा के बेटे की खबर दो, जहरा का लाल कैसा है, खातून कयामत का फर्जंद कैसा है, मुझे उनकी आफियत की खबर दो, कहा तुम्हारा अब्बास भी काम आ गया, तो जनाबे उम्मुल बनीन ने सवाल किया और फरमाया मैं अगर किसी की आफियत या किसी की शहादत के बारे में कंसर्न हूँ जानना चाहती हूँ तो वो सिर्फ मेरे वक्त का जिंदा इमाम है, मुझे बताओ मेरा इमाम कैसा है। लिहाजा जब बताया गया कि अबुल फज़ल के इमाम हुसैन सैयदुश्शहदा शहीद हो गए तो फिर जनाब उम्मुल बनीन ने हक की कीमत अदा करने की बेहतरीन मिसाल कायम करते हुए फरमाया क्यों मेरे अब्बास के तन पर शाने ना रहे थे कि हुसैन को आकर कातिल शहीद कर गए। तब जनाबे उम्मुल बनीन को बताया गया वाकईतन जनाबे अबुल फजल अब्बास के शाने काट दिए गए थे, उनका तन सालिम ना रहा था, इसलिए शकी ये जुरअत कर सके कि सैयदुश्शहदा को शहीद कर सके। जो हक परस्त होता है, जो हक का मुद्दई होता है, जो किरदार ज़ैनबी को अपनाना चाहता है वो जानता है कि हक की कीमत है और वो उस हक की कीमत को अदा करने का ना सिर्फ ख्वाहां होता है, चाहता है कि मैं हक की कीमत अदा करूं, उसके लिए बेचैन होता है, जैसे जनाबे उम्मुल बनीन की मैंने मिसाल दी, जिस तरह जनाबे खदीजतुल कुबरा हैं जिन्होंने हक की कीमत अदा की है और आपने अपने माल को फिदा किया, आपने अपने कारोबार को फिदा किया, आपसे सोशल बायकॉट कर दिया गया, लोगों ने आपसे कतई ताल्लुक किया, आपने अपने घर को इस्लाम की तरवीज के लिए, इस्लाम की तबलीग के लिए मरकजियत दी, हर उस हक की तरवीज के लिए, उस हक की इशाअत के लिए, उसको फैलाने के लिए जनाब खदीजतुल कुबरा जो कीमत थी उस हक की वो अदा करने के लिए तैयार थी। अब मेरा और आपका जमाना है, हम जानते हैं कि हक की कीमत अदा करने के लिए हमें बहुत सारे सर्कल्स छोड़ने पड़ेंगे, हमें बहुत सारी तरजीहात अपनी बदलनी पड़ेंगी, हमें बहुत सारे दोस्त यार अफराद कंपनी या बहुत सारी ऐसी चीजें इंटरेस्ट की जो हो सकता है हमारा नफ्स हमें मजबूर करे, लेकिन हम जानते हैं कि हक की कीमत अदा करने के लिए, हक को अपने साथ जिंदा रखने के लिए हमें इन चीजों से गुरेज करना होगा, चाहे वो हमारे वजूद के साथ हों, हमारी जात के साथ हों, चाहे वो हमारे इज्तिमा के साथ हों, हमारी माशरती फ़ालियत क्यों ना हो, अगर हम हक की कीमत अदा करने का हौसला नहीं रखते, अगर हम हक की कीमत अदा करने के लिए तैयार नहीं होते तो हम ना ज़ैनब के करीब जा सकते हैं और ना ही हम हुसैनियत को इस दौर में जिंदा रख सकते हैं। अगर हम जानना चाहते हैं कि हक की कीमत किस तरह से सैयदुस साजिदीन ने अदा की, किस तरह से सैयदुस शुहदा ने अदा की,
किस तरह से उम्मुल मसाइब ने अदा की, तो चलिए सरजमीने करबला जहां हम देखते हैं ये काफिला दो मुहर्रम को सरजमीने करबला जब पहुंचता है तो मेरे मौला खुद ही खबर देते हैं और फरमाते हैं इस जगह की खुशबू बताती है यहाँ हमारा खून बहेगा, यहाँ हमारा यहाँ ये हमारी कत्लगाह है। आप खुद खबर देते हैं और फरमाते हैं यहाँ हमारे मरकद आबाद होंगे, यहाँ हमारे चाहने वाले आएंगे। आप खुद खबर देते हैं, फरमाते हैं कि ये जगह हमारे लिए तारीख आलम में सब्त कर दी गई है। मेरे मौला ने सरजमीन करबला से खाक उठाई, उसको सूंघा और फरमाया इस खाक में हमारे खून की बू शामिल है, और फिर हुक्म दिया अबुल फजल अब्बास को कि यहाँ खेमे नस्ब कर दिए जाएं। अबुल फजल अब्बास ने खेमे नस्ब किए, तमाम बीबियां अपने अपने खेमों में आईं। एक दफा मेरे मौला ने क्या देखा कि खेमा जनाबे ज़ैनबे कुबरा से रोने की आवाज आती है। आप जनाब ज़ैनब कुबरा के खेमे के करीब गए, दाखिल हुए और आपने फरमाया ए बहन ज़ैनब क्यों गिरिया करती हैं? आपने फरमाया ए भाई जब से इस ज़मीन पर कदम रखा है तब से दिल में इस्तराब है, अजीब बेचैनी है, दिल है जो सुकून नहीं पाता। आपने फरमाया क्या वजह है? तो बीबी ने बताया कि जब से ज़मीन पर आई हूँ एक बीबी के रोने की आवाज़ है जो मेरे इस्तराब में इजाफा करती है, जो मुझे बेसुकून कर देती है। मेरे मौला ने जवाब दिया, फरमाया ए ज़ैनब पहचाना नहीं ये किसकी आवाज़ है? पूछा ये किसकी आवाज़ है? फरमाया कि ये हमारी माँ फातिमतुज़्ज़हरा हैं जो अपनी कब्र छोड़ कर हमारे हमराह यहाँ आ गई हैं। मुझे कहने दीजिए जनाबे सैयद शहदा के की समातों में ये आवाज़ सारी जिंदगी बसती रही है। क्यों? क्योंकि बचपन में गिरियाए जनाबे फातिमतुज़्ज़हरा को कई बार सुना था। आपने देखा था कि बैतुल अहज़ान में ये आवाज़ जनाबे फातिमतुज़्ज़हरा के गिरिए की आवाज़ सुनी थी। जन्नतुल बकी अपनी माँ की उंगली थाम कर न जाने कितनी देर अपनी माँ को अपने बाबा पर रोते हुए देखा था, और जब शकी दरवाजे पर आग लेकर आ गया और आपका पहलू शिकस्ता किया था तब भी ये रोने की आवाज सुनी थी। जब दरो दीवार के दरमियान ये नाजनीन बदन निशानी रसूल आ गई थी और मोहसिन शहीद हुआ था तब भी ये आवाज सुनी थी, और जब अमीरन मोमिनीन के हाथों में रसन बांध कर आपको ले जाया जा रहा था तब भी ये आवाज तब भी सुना था कि किस तरह से फातिमा गिरिया करती है, और जब रसूल अल्लाह का जनाजा मदीने में 6 लोगों ने उठाया था, लोग सकीफा में रसूल की खिलाफत की जंग लड़ने चले गए थे तब भी हुसैन ने सदाए गिरियाए फातिमतुज़्ज़हरा को सुना था, इसीलिए फौरन पहचान गए। फरमाया ए बहन ज़ैनब ये किसी और की नहीं मेरी और आपकी माँ फातिमतुज़्ज़हरा है। वो वक्त था जब ज़ैनब ने एक आह खींची और गश खा गई, न जाने कैसे इमाम ने जनाबे ज़ैनब को होश दिलाया। जब बीबी ने आंखें खोली तो इतना कहा, फरमाया कि जब तेरा चांद सा चेहरा मेरे सामने मौजूद है ए हुसैन मुझे कोई गम नहीं, मेरे दिल में सब्र है इस्तकामत है, मेरे दिल में सब्र इस्तकामत है। मैं कहूंगी ए बीबी आज 2 मुहर्रम है, आपकी निगाहों के सामने इमाम हुसैन मौजूद है, मेरी जान कुर्बान। 10 मुहर्रम असर का वक्त, जब 70 कदम के फासले से ये बहन खड़ी होगी, अल्लाह अल्लाह आज भी अगर आप करबला जाए और तिल
महिलाएं ज़ैनबिया पर खड़े हों और हरम की जानिब रुख करें तो आपकी निगाहें सीधी वहां जाकर टिकती हैं जहां ज़िबहगाह है हुसैन है, जहां कत्लगाह है हुसैन है, जहां पर आज भी सुर्ख रंग की बत्ती जलाकर हुसैन के कत्ल की याद ताज़ा की जाती है। अभी भी 70 कदम का फासला होगा, शिमर पुश्त पर सवार होगा, खंजर की 13 ज़र्बतें होंगी, ये सरतन से जुदा कर दिया जाएगा, हाथ अपने देगा कद को तिलल हुसैन में करबला, तब ये चेहरा नाज़नीन तेरे सामने आएगा, नोके नैसा पर सर सवार होगा। रावी कहता है जब कूफे के बाजार में जनाब ज़ैनब कुबरा ने सर इमाम हुसैन को नोके नैसा पर देखा तो छूबे नैसा से नैसे की डंडी से अपना सर मार मार कर बीबी कहती ए मेरे चांद से भाई तुझे गहन लग गया, ए चांद से चेहरे तुझे गहन लग गया। हाय मुसीबत है ज़ैनब على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغن كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقز دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم ارد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم اصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، وغير سوء حالنا بحسن حالك، وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين. جزاکم اللہ خانم. خداوند عالم آپ کو سلامت رکھیں بحق محمد والی محمد کے، اور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ پر